चाट के नाम से ही मुंह में पानी आ जाता है। और जब घर पे आप बना सकते हैं इतना टेस्टी चाट, तो बाहर जाके खाने की क्या जरूरत। आज मैं बनाने जा रही हूं घुगनी चाट। ये एक स्ट्रीट स्टाइल चाट की रेसिपी है जो बिहार, बंगाल और उड़ीसा में बहुत पसंद किए जाते हैं। ये बनाने में भी बहुत इजी है और खाने में तो बहुत ज्यादा टेस्टी। तो आइए देखते हैं इसको कैसे बनाया है। ये है मटर, सफेद मटर जिसको छोला भी कहते हैं। इसको 6 to 7 आवर्स तक आपको सोक करके रखना है। रात को भिगो के रख देंगे तो परफेक्टली बन जाएगा सुबह तक। तो इसको कुकर में डाल के और साथ में डालेंगे 2 आलू, नमक और हल्दी, पानी मिला के इसको 1 सीटी आने तक पकाएंगे। ज्यादा सीटी मत लगाइए, उससे क्या होगा मटर आलू वगैरह गल जाएंगे। अभी साइड बाय साइड एक मसाला रेडी कर लेते हैं। इसके लिए मैंने ले लिया 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच धनिया, आधा चम्मच सौंफ, 2 लाल मिर्च, इलायची और दालचीनी। इसको हल्का हल्का भून के एक पाउडर बना लेंगे। मसाले को ज्यादा मत भूनिएगा, ज्यादा भूनने से मसाला कड़वा हो जाता है। तो इसको हल्का भून के इसका एक पाउडर बना लेंगे। अभी क्या करते हैं, कढ़ाई में सरसों का तेल डाल देंगे। उसमें एक बड़ा साइज का प्याज डाल दिया। प्याज थोड़ा गुलाबी होने पर मैंने मिला लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट। सब चीजों को, सारी चीजों को अच्छे से भून के डाल देंगे एक टमाटर, एक बड़ा साइज का टमाटर मैंने रफली चॉप करके डाल दिया है। अब मिला लेंगे मसाले, हल्दी, नमक, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। अब सारे मसाले को अच्छे से लो फ्लेम पे, ज्यादा हाई फ्लेम पे नहीं, लो मीडियम फ्लेम पे इसको थोड़ा सा पानी डाल के भूनना है। थोड़ा ढक देंगे ताकि हमारे टमाटर सॉफ्ट हो जाए। अब टमाटर वगैरह सॉफ्ट हो गए थे, मसाले भी भून गए थे, तो यहाँ पे जो आलू हमने बॉईल किए थे मटर के साथ वो निकाल के इसको रफली चॉप करके ऐसे डाल देंगे। आलू सारी चीजें अच्छे से मिल जाए तो फिर हम मिला लेंगे मटर जो हमने बॉईल किया था। देखा कितना आसान तरीका है ये बनाने का, बहुत ही इजी है, ये फटाफट बन जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो एंड में मिला देंगे वो पाउडर जो हमने रेडी किया था। तो इस घुगनी को आप ऐसे ही सर्व कर सकते हैं। ये ऐसे ही अच्छा लगता है, चाहे आप टोस्ट के साथ सर्व करें या पूरी के साथ या पराठे के साथ, ये ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है। लेकिन मैंने आज बनाया है चाट। मुझे स्ट्रीट स्टाइल बनाना था तो मेरे पास ये एक प्लेट था, तो इसमें ही मैं बना रही हूँ। तो डाल दिया घुगनी। अब ऊपर से जितने भी चाट के इंग्रेडिएंट्स है, जैसे कटे हुए प्याज, धनिया पत्ता, मिर्च, ये पापड़ी, 2-3 पापड़ी तोड़ के डाल देंगे। डालेंगे मूंगफली, सेव, हरी चटनी है तो हरी चटनी भी डाल सकते हो, इमली की चटनी, और इसे करते हैं एंजॉय। ये खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी बना था। आप एक बार इसे जरूर ट्राई कीजिए और कैसा बना आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।